अस्सलामुअलैकुम जी। ये देखें थाने सिटी के साथ ये रोड अंदर आ रही है। ये बच्चों का स्कूल है। ये इसके बाद ये रास्ता बंद हो गया, दरख्त टूट गया, दीवार टूट गई है। ये रेलवे की हवेली है। जहलम रेलवे कॉलोनी एक सख्त तूफान की जद में ताकलो भाई ने दिए में पीछे हैर हब्बर ला लो, पड़ली साइड सारी ठीक हो, तोड़ तक सारी बर्बादी पटन गई है, सारा बर्बाद हो गया जी। रेलवे कॉलोनी सारी तक दवार शवार सारी उथे पंप भी उड़ा मारे, मेरा जो लीमू अम शम सब कुछ जाता रहा। शुक्र है बचत हो गई है कार दी।